इसमें हिंदी में गुड मॉर्निंग। एक श्रीकांत हेड कांस्टेबल उन्होंने गार्ड इंचार्ज है या कबूतर खाने पे हमारे पुलिस आउटपोस्ट में उन्होंने गार्ड इंचार्ज है। गार्ड चल रहा है वहाँ पर, गार्ड इंचार्ज है। 1 बजे गार्ड चढ़ाने के बाद 1:30 बजे तक बात करके उन्होंने रेस्ट रूम में सो गए। वो मिसफायर हुआ, हाथ कैसा लगा क्या है नहीं मालूम, लेकिन मिसफायर हुआ, उनको इंजरी हुआ, हेड इंजरी हुआ और उनको इमिडिएटली उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल को लेके आए। इसमें हम ट्रीटमेंट चल रहा, थोड़ा तो क्रिटिकल है। अगर थोड़ा चांसेस है तो हम डॉक्टर्स के अगर बोले तो बाहर दूसरा हॉस्पिटल को भी शिफ्ट कर दे। वो मिसफायर हुआ है, फिलहाल तो वही इन्फॉर्मेशन है। हम लोग केस दर्ज करके तहकीकात कर रहे हैं। साहब ये मिसफायर कहाँ पर हुआ सर? ये कबूतर खाने के पास पुलिस आउटपोस्ट में जो गार्ड है वहाँ पर। सर ये ड्यूटी पे थे सर, इन्हों श्रीकांत आपको बोला ना गार्ड इंचार्ज का मतलब ड्यूटी पे है ना। राइट, थैंक यू। ओके, शुक्रिया।